फाइनली जिस चीज का मैं इंतजार था वो दिन आज आ ही गया। तो भाई लोग, जैसा कि आप सबको मालूम है, अभी कल के व्लॉग में मैंने बताया था हमारे ब्लैक एंड व्हाइट तुर्की वाले कबूतर का हमारी सिराजी कबूतरी के साथ मैंने जोड़ा लगा दिया है। इसके बच्चे कैसे निकलेंगे इसी चीज का इंतजार था। तो आज सुबह सुबह जब मैं छत पर कबूतरों को दाना पानी डाल रहा था, तभी मैंने देखा हमारा ब्लैक एंड व्हाइट तुर्की वाला कबूतर दरबे में अकेला बैठा हुआ है। तो मैंने सोचा कहीं इसकी मादी ने अंडा तो नहीं दे दिया। जब मैंने उसे उठा कर देखा तो पता चला वाकई हमारी सिराजी कबूतरी ने पहला अंडा दे दिया है। ये देखकर मैं इतना खुश हो गया कि मैं क्या बताऊं। अब इंतजार इस बात का है कि इसके अंडों में से 16 दिन बाद कैसे कैसे बच्चे निकलेंगे।